मटका वीडियो को बिरयानी। लास्ट तो तक चलो जरूर और देखिएगा। निकालते हैं तो इसको दोस्तों जो हमारे पत्तल पहले के में। पूर्वज थे हाय हाय, वो ओ मिट्टी के भाई बर्तन साहब में अंडा खाना में बना के रहा। खाते थे और ओहो, स्वादिष्ट बनता था। खत्म ही नहीं हो और रहा आज के हमारे जो जनरेशन है भाई, इसी को खत्म हो नाम जा। दिया है हांडी हाय हाय, चिकन, ये रहा मटका अंडा। चिकन। तो चलो आओ तो टेस्ट करते हैं। किसको मस्त किसको चिकन के हांडी पीसेस चिकन, लिया। हांडी बिरयानी, मटन बिरयानी, आह, मटका बिरयानी खाने में अच्छा लगता है, कमेंट करके जरूर आपने कभी बताइएगा। मटका दीदी चिकन को खा बिरयानी के खाया तो है तो मजा आ ना गया। कमेंट्स करके जरूर बताओ।